और एक नई वीडियो में। तो आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम जाने वाले हैं, ये रहा अपना कोचिंग का। चलिए चलते हैं। हम आज की वीडियो में जाने वाला है जमुना में बारिश पड़ी थी, तो पानी आ गया सब खेत में भी, तो जाने वाला है। वो आपको डॉक्टर दिख रहा है। बस पहुंच गए हम। करते हैं बाहर। गैस निकल गया। जा रहा है अब अपने घर। तो उसका भाई डर नहीं चल रहा है, तो ट्यूशन बंद है। बरली है एक चलो भी नहीं किसी देरी के तो गाइस वो घर जा रहा है, हम भी घर चलते हैं देरी के। शॉर्ट के सामने रास्ते वाले पे। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल में नए तो सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब के लिए बाय बाय।